ये आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग वीडियो Y20 वीवो। इसको हम अनबॉक्स कर रहे हैं, फिर देखते हैं इसके अंदर कौन सा कलर है। ये बॉक्स खुल रहा है। ठीक प्रकार से भी अनबॉक्सिंग हुआ नहीं है। अभी फिर काटना पड़ेगा एक बार और। ये खुल गया। ये ऊपर एक पेपर है, इसको हटा रहे हैं हम। ये देखिए, ये एक ज़बरदस्त वीवो का Y20 फ़ोन निकलेगा अभी। पहले ये इसके सिम कीज़ हैं, इसके पेपर है। ये देखिए कितना खूबसूरत फ़ोन है वीवो का। अच्छा, बॉक्स में एक चार्जर है। अच्छा, ये उसके पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं। ये देखिए फ़ोन ब्लैक कलर का फ़ोन है, बहुत ही निहायत ही खूबसूरत। देखिए आराम से, इसकी लंका मत लगा दीजिएगा। देखिए उस पर स्क्रैच ना पड़े। ये देखिए, वाओ व्हाट अ फोन। चमकता हुआ, झंझड़ाता हुआ। आज ही पटक देगा। ओके, थैंक यू।